मुरुम डालने का है, भर के उधर साइड पे पूरा गीला गीला हो गया है, गाड़ी अटक रहा है, उधर मुरुम डालेंगे। आइए फटाफट वीडियो शुरू करते हैं। उसको बता देगा ओ कितने उठा ना, जान दो जान दो जान दो। मुरुम डालने का था, मुरुम डाल दिए, 2 ट्रैक्टर डाल दिए मुरुम डाल दिए, हो गया। जितना डालने का था उतना हो गया, जितना साहब लोग बोले थे उतना पूरा हो गया। तो दोस्तों वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। मिलेंगे हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। ओके, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।